नमस्कार दोस्तों, मैं आज एक एलटेक का 250 लेके आया हूँ जिसमें ऑडियो का प्रॉब्लम है। ओके दोस्तों, जैसे मैंने ऑन किया फ्रेंड्स मैंने पाया कि इसमें ऑडियो नहीं है। किस प्रकार से इसमें काम करना है मैं आपको दिखाता हूँ। ओके दोस्तों, आप देखते रहें। ठीक है दोस्तों, जैसे कि ये हमारा सिलेक्टर स्विच खराब है मालूम। ओके दोस्तों, किस प्रकार से ऑडियो हमारा गेन कम है मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, जब भी इस तरह का फॉल्ट आए तो आप सबसे पहले ऑक्स 1 ऑक्स 2 को चेक करें, जैसे कि मैं आपको चेक करके दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं। और बारीकी से लेफ़्ट और राइट दोनों साइड के ट्रांजिस्टर और रेजिस्टेंस वगैरह को चेक करें ताकि कुछ जला हुआ तो ना हो। जैसा कि आप देख सकते हैं E5 29 ओम का रेजिस्टेंस किस प्रकार से हीटिंग है, और शायद इस बोर्ड में भी कुछ जला हुआ दिख रहा है जो मैं दिखा रहा हूँ। ओके, ठीक है दोस्तों, इसके कारण से भी हो सकता है। इससे पहले हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं दोनों साइड के कि क्या हमारा बेस ड्राइव वोल्ट और मेन कलेक्टर वोल्ट आ रहे हैं या नहीं। जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं आप। एमीटर पे नेगेटिव प्रोड एमीटर पे रखें और पॉजिटिव को 3773 के जो हीटसिंक वाले पॉइंट है उस पर आप रखें। जैसे कि बेस ड्राइव तो इसमें हमें 58 वोल्ट नज़र आ रहा है, 058। और दूसरे साइड बेस पे 33 वोल्ट जो प्लस आती है वो आ रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि देख सकते हैं कलेक्टर और बेस दोनों पे ही सेम वोल्टेज है 33 वोल्ट। ऐसा इसलिए क्योंकि बेस और कलेक्टर से लीकेज है ट्रांजिस्टर। हो गया। इसी प्रकार से हम राइट साइड वाले टोटल ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे, जैसा कि इसके सारे ट्रांजिस्टर इसी प्रकार से बता रहे हैं। ओके दोस्तों, हम ड्राइवर कार्ड को खोलेंगे और देखेंगे ऐसा क्या है, क्यों हो रहा है। जैसा कि मैं ड्राइवर कार्ड खोल चुके हैं। जैसे ही मैंने ड्राइवर कार्ड को पलट के देखा तो राइट साइड वाले का ड्राइव वोल्ट के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो जले हुए हैं, चूँकि मैं आपको दिखा दे रहा हूँ किस प्रकार से जली हुई है। फ्रेंड्स, जले हुए कंपोनेंट्स को आप उसे रिप्लेस कर लें। देख सकते हैं क्या जले हुए हैं, मैं बता देता हूँ आपको। इससे पहले इसे चेक कर लें कि क्या ये शॉर्टिंग है या कुछ और है। इसके मेन ट्रांजिस्टर जो दोनों जो है ड्राइव ट्रांजिस्टर जो लगे हुए हैं उनको चेक कर लेंगे हम। ओके दोस्तों, जैसे कि मैं सभी वीडियो में आप लोगों को दिखाता हूँ, दोनों साइड 100 ओम या 110 ओम का अगर शो करता है तो हमारा ट्रांजिस्टर ठीक है। जैसे कि वन साइड शो किया है ठीक, दूसरे में दिक्कत है क्योंकि उसमें जली हुई है। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से हम राइट साइड वाले ट्रांजिस्टर जो हीटसिंक लगे हुए उसके ट्रांजिस्टरों को चेक कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से बने रहिए हमारे चैनल पे। मेरा नाम है आलोक, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। ओके फ्रेंड्स, इसी प्रकार से आप राइट साइड वाले जितने भी ट्रांजिस्टर लगी हुई हैं उन सबों को बेस वायर को हटा लेने हैं और एमीटर के भी वायर को हटा लेने हैं। जो ब्लू वाले हैं मोटे वाले वो एमीटर वायर होते हैं, पतली वाली वायर जिस भी कलर का हो वो बेस वायर होते हैं, और हीटसिंक हमारा कलेक्टर होता है जो कि ट्रांजिस्टर कसी हुए में होते हैं। जैसे कि मैं आपको बताया हूँ, दिखा देते हैं, देख सकते हैं आप।
किस प्रकार से ट्रांजिस्टर हमारा बेस एमीटर से और कलेक्टर दोनों के माध्यम से शो कर रहे हैं। 1700 ohms के आसपास लीकेज शो कर रहे हैं। क्योंकि ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि ट्रांजिस्टर हमारा जो भी ठीक होंगे वो 500 450 के आसपास ओम्स ही शो करेंगे बेस के माध्यम से। और अगर दोनों साइड से ट्रांजिस्टर बोलना शॉर्टिंग लीकेज शो करेंगे तो वो हमारा ट्रांजिस्टर ख़राब होंगे। मैं कई वीडियो में आपको दिखा चुका हूँ कि ट्रांजिस्टर किस प्रकार से चेक करने हैं, सो आप इसमें भी देख लें। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से हमारा ये ट्रांजिस्टर टोटल 3 ट्रांजिस्टर ख़राब हैं, जिसे हम चेंज कर लेंगे। इससे पहले हम ड्राइवर कार्ड को रिपेयर कर लें, क्योंकि इसमें 47 ओम का रेजिस्टेंस ख़राब है। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं, इसी प्रकार से हमारे चैनल पर बने रहें। NV इलेक्ट्रॉनिक्स, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक्स मेरा सर्विस सेंटर का नाम है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि मैं ये जो रेजिस्टेंस में निकाला वो 47 ओम का रेजिस्टेंस है, 47 ओम, जो कि बुरी तरीके से जल चुका है। यह हमारा IN 4007 डायोड है। अक्सर इस फॉल्ट में ये 39 ओम है, और ये हमारा 56 ओम का रेजिस्टेंस है, जो कि 39 के पाथ में लगे हुए हैं, इसलिए सेम शो करेंगे। और ये हमारा 47 ओम का रेजिस्टेंस है, जो मीटर पर मैं दिखा रहा हूँ। इसी प्रकार दूसरे साइड का भी आपको चेक कर लेना है। 33 ओम, 56 ओम और 47 ओम तो बुरी तरीके से जली हुई है, सो इसे आप चेंज कर लेना है। और साथ में लगे हुए डायोड जो हैं उसे भी चेंज कर देना है, कई बार वो लीकेज हो जाते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, इसी प्रकार से हमारे चैनल पर बने रहें। हमारे वीडियो को देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और जो नए यूज़र हैं हमारे चैनल को नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लें और सब्सक्राइब करें, ताकि उन्हें नई नई जानकारियाँ मिल सके। क्योंकि मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ सटीक मैं बताता हूँ जो क्या फॉल्ट है। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से आप मीटर की सहायता से ड्राइवर कार्ड के कंपोनेंट्स को चेक कर लेने हैं। जैसे कि मैं आपको बताया हूँ, ये हमारा 47 ओम का रेजिस्टेंस है और 56 ओम है। चूँकि 56 ओम में लीकेज शो किया है, बट उसे लगाएंगे नहीं, 47 ओम पहले लगाएंगे हम, जो जली हुई है सो। और IN 4007 को डालेंगे। इस प्रकार से, जिस प्रकार से मैं दिखा रहा हूँ उस प्रकार से आपको उसे चेंज कर लेने हैं। ठीक है दोस्तों, ये हम 47 ओम का रेजिस्टेंस डाल रहे हैं और 4007 को डायोड भी डाल लिए हैं, IN 4007। इन दोनों को सोल्डिंग करने के बाद हम फिर से चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, वो मेरा मीटर की वायर शायद प्रॉब्लम कर रहा है। ओके, मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको। जैसा कि देख सकते हैं 500 ओम शो कर रहे हैं, और ये वेरिएशन हो रहे हैं, क्योंकि हमारा ये ट्रांजिस्टर ठीक है दोनों ही। जैसे कि मैं बताया था कि बेस और एमीटर पे हमारा 110 के आसपास शो करनी चाहिए दोनों ट्रांजिस्टर पे, जैसे कि अभी इक्वल है। ठीक है दोस्तों, ओके, इसी प्रकार से आप दूसरे साइड के भी ट्रांजिस्टरों को चेक कर लें। जैसे कि ये 47 ओम और IN 4007 मैंने चेंज किया। ठीक है दोस्तों, मैंने दूसरे राइट साइड के ट्रांजिस्टर को भी चेंज कर लिए हैं, जिसका वीडियो मैं आपको नहीं दिखा पाया हूँ, क्योंकि वीडियो को कट करना पड़ता है, टाइम लगता है।
ट्रांजिस्टर को चेंज करने में। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये तीनों ट्रांजिस्टर ख़राब है, जिनमें 2 ओपन है और एक बेस और कलेक्टर से शॉर्टिंग है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा 2SC 3773 बेल कंपनी का ट्रांजिस्टर है। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आप इसे ब्लू वाला वायर जो देख रहे हैं आप, वो एमीटर वायर है, जो कि E5 33 ओम रेजिस्टेंस के माध्यम से ट्रांजिस्टर के एमीटर पॉइंट पे लगते हैं। और ट्रांजिस्टर का जो जिसमें स्क्रू कसा जाता है वो कलेक्टर होते हैं, और जिसमें पीला वायर पतली वाली वायर कनेक्ट होता है वो बेस कहलाता है। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से सारे ट्रांजिस्टर के एमीटर वायर को हम पहले कनेक्ट कर लेंगे, सोल्डिंग कर लेंगे, और अच्छी तरीके से सोल्डिंग करने के बाद उसे खींच के देख लेंगे कि ताकि वो किसी तरह से वो टूट ना जाए। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से हमारे चैनल पे बने रहें। न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि मैंने ये तीनों ही एमीटर वायर को कनेक्ट कर दिए हैं। ओके दोस्तों, अब हम बेस वायर को कनेक्ट करेंगे। ये पीला वाला हमारा देख सकते हैं मैं किस प्रकार से सोल्डिंग कर रहा हूँ बेस पे। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से आप तीनों ट्रांजिस्टर के बेस वायर को सोल्डिंग कर लें, और सोल्डिंग करने के बाद आप उसे फिर से पुनः चेक कर लें ताकि किसी प्रकार का शॉर्टिंग ना हो हीट सिंक के माध्यम से। ओके दोस्तों, इस प्रकार से मैं कंटिन्यूटी रेंज में आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं। सॉरी, डेड मोड में दिखा रहा हूँ मैं। सो फ्रेंड्स, मेरा लीड वायर थोड़ा मीटर का प्रॉब्लम कर रहे हैं। ओके, देख सकते हैं किस प्रकार से ओके दोस्तों, मेरा मीटर का वायर थोड़ा प्रॉब्लम कर रहे हैं। मैं फिर से इसे ठीक करके मैं दिखाता हूँ आपको। देख सकते हैं आप इस प्रकार से बेस और कलेक्टर पे मैंने जिਵੇਂ ही रखा तो हमारा ट्रांजिस्टर शो कर रहे हैं, और दूसरे साइड से शो नहीं कर रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा ट्रांजिस्टर ओके है, और जो भी लीकेज ट्रांजिस्टर या ख़राब होते हैं वो सभी साइड से शो करते हैं, या तो ओपन शो करते हैं, जैसा कि ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। जो भी ट्रांजिस्टर ओके होंगे वो बेस के माध्यम से 400 या 500 ओम से रेंज में शो करेंगे। ठीक है दोस्तों, सेट के वो मैंने ऑन करके, सबसे पहले आप जब भी ट्रांजिस्टर लगाएं तो ड्राइव वोल्ट वाले वायर को आप कनेक्ट ना करें। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर ड्राइवर कार्ड का वोल्टेज अगर अधिक होगा तो आपका जो नए वाले ट्रांजिस्टर लगाए हैं वो ख़राब हो जाएंगे। इसलिए आप जब भी ड्राइव वोल्ट या ड्राइवर कार्ड रिपेयर करें, नए ट्रांजिस्टर लगाएं, तो आप ड्राइव वायर को आप डिस्कनेक्ट करके रखें, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। 58 वोल्ट हमारा ड्राइव वोल्ट शो कर रहे हैं। ठीक है, 56 वोल्ट चूँकि ज़्यादा है, ऐसा इसलिए क्योंकि इसके वजह से आपका लेफ़्ट और राइट दोनों साइड का 3773 हीटिंग होना शुरू कर देंगे नो लोड में। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ड्राइव वोल्ट ज़्यादा है, चूँकि देख रहे हैं दोनों ही साइड ड्राइव ज़्यादा है, इसके वजह से भी सेट में ट्रांजिस्टर उड़ाने का फॉल्ट हो सकता है। ओके दोस्तों, 28 वोल्ट हमारा कलेक्टर पे आ रहे हैं, और ड्राइव पे वोल्ट पे जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ 58 वोल्ट के आसपास आ रहे हैं, चूँकि ज़्यादा है। सो फ्रेंड्स, इसका प्रीसेट एंडिंग में एडजस्ट किया हुआ है। सो आप इसे सेंटर में या 1/3 पे एडजस्ट करके देख लें। चूँकि जैसा कि मैंने सेंटर में इसे एडजस्ट किए हैं, ये हमारा 100 ओम का प्रीसेट है। यहाँ से आपका ड्राइव वोल्ट सेट किया जाता है आप अपने। और हाँ दोस्तों, जब भी ड्राइव वोल्ट सेट करें तो 45 या 50 के आसपास होनी चाहिए। उससे अधिक होगा तो आपका नो लोड में सेट दोनों चैनल दोनों साइड के हीटिंग होने शुरू कर देंगे।
जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे ही मैंने सेंटर में एडजस्ट किया तो 33 वोल्ट बता रहे हैं, 0.33। चूँकि ये प्रीसेट मुझे लग रहा है कि ओपन है, जिसके कारण से किसी ने इसे एंड में एडजस्ट किए हुए थे। जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ बार बार, 26 वोल्ट ड्राइव वोल्ट बता रहे हैं, 0.26 सॉरी 0.26 पॉइंट, इसलिए क्योंकि 1 वोल्ट का आधा पॉइंट में कल आता है, आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये प्रीसेट हमारा ख़राब है, इसे हम चेंज कर लेते हैं। ये 100 ओम की प्रीसेट है, ध्यान रहे ये 100 ओम की प्रीसेट है। और लोकल जो भी सेट आते हैं उसमें आपका 220 470 तक के प्रीसेट लगते हैं। क्योंकि इसमें 100 ओम का है और अक्सर आहूजा में 100 ओम ही प्रीसेट लगता है। ये एल्कॉन की प्रीसेट है 100 ओम की, जो कि मैं इसमें डाल के आपको दिखाता हूँ। और फिर चेक करेंगे कि क्या हमारा ड्राइव वोल्ट सही हुआ है या नहीं। ड्राइव वोल्ट हमारा 40, 45, 50 के आसपास होनी चाहिए। 40 होने पे हल्का सा नॉइज़ आता है, ऑडियो क्लियर नहीं होते हैं, और 45 रहने पे हमारा ऑडियो क्लियर हो जाते हैं। सो आप इस बात का ध्यान रखें, 0 पॉइंट में होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, सोल्डिंग करने के बाद मैं फिर से पुनः इसे चेक कर लेता हूँ। जैसे कि मीटर पे ब्लैक वाले वायर को और ऑरेंज वाले पे जो ही मैंने रखा तो 41 वोल्ट ड्राइव शो कर रहे हैं। चूँकि हमारा ड्राइव वोल्ट ओके हो चुका है। अब चाहे तो ड्राइवर कार्ड में भी दोनों साइड के ड्राइव वोल्ट चेक कर सकते हैं। ऑरेंज वाले लेफ़्ट साइड के हैं और पीले वाले वायर ड्राइव वोल्ट राइट साइड के हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप इस प्रकार से यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, थोड़ी सी टॉलरेंस है 2 मिली वोल्ट का। ऐसा इसलिए क्योंकि ये हमारा इसका E5 का रेजिस्टेंस मेल्ट है, हीटिंग है, इससे भी ओम्स का फ़र्क पड़ता है। और नया ट्रांजिस्टर डालने पर कुछ ना कुछ टॉलरेंस होता है। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आप बेस वायर को कनेक्ट करने से पहले ड्राइव वोल्ट अब ज़रूर चेक करें। जैसा कि मैं आपको अनेक बार दिखा रहा हूँ मैं आपको बारी बारी से। इसी प्रकार से आप ड्राइवर वोल्ट भी सेट कर लें। ड्राइवर वोल्ट सेट करने का तरीका मैं आपको दिखा दिया हूँ कि किस प्रकार से, अगर समझ में ना आया तो 1/3 प्रीसेट को करना है। ओके दोस्तों, मेरा 0.40 वोल्ट का 40 मिली वोल्ट का ड्राइव वोल्ट आ चुका है। ओके, अब हम इसे अच्छी तरीक़े से चेक करने के बाद फिर हम इसे कनेक्ट करेंगे। जैसे ही मैंने ड्राइवर कार्ड को पलटा तो हमने देखा कि एक प्रिंट नेगेटिव वाली जली हुई है। चूँकि कार्ड को नेगेटिव तो मिल ही रहा है बट जली हुई है, तो इसे आप जले हुए ट्रैक को हटा करके आप उसमें जम्फर लगा दें किसी भी तार का। क्योंकि दोस्तों, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप इस प्रकार से जम्पर जोड़ दें। ये हमारा ऑडियो वायर है, काम करते वक्त टूट गया था, इनपुट वायर है। यहाँ से हमारा अगर BT बोर्ड या मेन मास्टर नहीं काम करे तो यहाँ से भी आप गेन को चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से हमारे चैनल पर बने रहें। मेरा नाम है आलोक, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। और नए नए वीडियो देखने के लिए आप सबको धन्यवाद, और हमारे चैनल पर बने रहें। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आप बेस ड्राइव वोल्ट को वायर को आप ट्रांजिस्टर के बेस ड्राइव से कनेक्ट कर लें, बेस से कनेक्ट कर लें, और कनेक्ट करने के पुनः बाद आप इसे चेक करें। और ध्यान रहे दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और देख सकते हैं मैं किस प्रकार से आपको दिखा रहा हूँ। तीनों ट्रांजिस्टर लगे के बेस वायर और ड्राइव वायर दिखा रहा हूँ मैं आपको। इसी प्रकार से आप दोनों साइड बारीकी से ध्यान देने के बाद आप इसे सेट को ऑन करें, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ।
आप देख सकते हैं। मैं आपको सेट को ऑन करके दिखाता हूँ। जैसे ही मैंने सेट ऑन किया तो हमारा एलईडी इंडिकेटर फुल ग्लो होने लगे। ऐसा इसलिए क्योंकि इससे हमारा मास्टर और ऑक्स दोनों ही लेवल खुला हुआ था और आवाज़ नहीं था, इसलिए क्योंकि स्पीकर वगैरह आवाज़ हटा हुआ था। ओके दोस्तों, मैं आपको ऑडियो क्लिक करके दिखाता हूँ। जैसे ही मैंने ऑक्स लेवल को उठाया हमारा सेट ओके हो चुका है दोस्तों। किस प्रकार से एलईडी इंडिकेटर ग्लो कर रहे हैं। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से हमारे चैनल पर बने रहें। इसके लिए आप सबों को धन्यवाद और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जय हिंद दोस्तों, जय भारत दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। इसके लिए आप सबों को धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।